الشيطان الرجيم وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون قیامت کے دن اللہ تعالیٰ تمام انسانوں کو قوم واری انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کو اکٹھا فرمائیں گے ان کی ہر ہر قوم کو یعنی جس زمانے میں جس نبی کو بھیجا گیا تھا وہ تمام کے تمام ان کے دین کے قبول کرنے والوں کو نہ کرنے والوں کو نہ کرنے والوں سے سوال کرنے کے لیے سب سے پہلے نبیوں سے پوچھیں گے تم نے نبوت کے پیام کو میرے توحید کے سبق کو پیام کو لوگوں تک جب پہنچا دیا تھا تو لوگوں نے تمہاری بات کو مانا یا نہ مانا دین کو اپنایا یا نہ اپنایا اس دین کے مطابق اپنی زندگی میں یہ ڈھلے یا نہ ڈھلے قوم نے کیا کیا تمہارے ساتھ کیا قبول کیا یا انکار کیا اس کی تفصیل گزری اس کے تحت ان پیغمبروں میں سے ایک پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام سے متعلق کئی آیتیں چل رہی ہیں مقدمہ پس منظر وہی ہے جس میں سارے کے سارے حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام اور آپ کے زمانے کے انسان سے لے کر قیامت تک آنے والے انسانوں تک اور تمام نبیوں سے متعلق بات رہے گی لیکن اس میں سے خاص طور پر ایک پیغمبر عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جو معجزے قدرت کی نشانیاں عطا فرمائے تھے اس کے متعلق تفصیلات بتلاتے جائیں گے اسی کے سلسلے میں آج کی ان آیتوں میں بھی وہی سلسلہ آگے ہے چنانچہ وَإِذْ أَوْحَيْتُ یہ چیز بھی ذکر کر دیجئے اے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام ان انسانوں کے روبرو کہ وہ میں ہی تھا یعنی اللہ تعالیٰ ہی تھے جو حواریین کے دل میں یہ بات ڈالی تھی وہی فرمائی تھی وہی کے معنی ایک بات پہنچا دینا انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کو پہنچانے کا ایک خاص طریقہ دیگر نیک صالح بندوں کو پیام پہنچانے کا الہام والی بات یعنی توفیق الہی اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام پر ایمان لانے والے ان کے ماننے والے ان کے دین کے قبول کرنے والے ان کی اتباع پر مبرداری کرنے والوں کو حواری کہتے ہیں جیسا ہمارے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کے اتباع پر مبرداری کرنے والوں کو امتی کہتے ہیں ان کے اپنے زمانے میں جو مانا تھا ان کو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کہتے ہیں مجموع اعتبار سے جنہوں نے بھی اسلام قبول کیا دین قبول کیا ہر زمانے کے انسان کے لیے ماننے والوں کو مسلمان کہتے ہیں حواری کا لفظ حور سے ہے بغیر سمجھائے کہ بھی ایک معنی عام ہیں انتہائی خوبصورت پیارے دین قبول کرنے کے اعتبار ہر قسم کے خباث و صفات اور نیک اور پیارے اسی اعتبار سے جنہوں نے اپنے دلوں کو شرک اور برائیوں سے پاک کیا اللہ کے دین کو قبول کیا اور حواری کپڑوں کے سے میل کو ہٹا کر کپڑے کو صاف کرنے والے کو بھی یوں سمجھے کہ دھوبی کو بھی کہتے ہیں ویسے عام عربی لفظ میں خسار کہتے ہیں خسر سے
मैल को छाट कर काट कर निकाल देने वाला, गस्साल भी खरी खरी उसी माना में धो डालने वाले को, ये हवारी। तो ईसा अलैहिस्सलाम के जो दिल दादा बने थे, आप पर फरेफ्ता होने वाले हवारियों में भी ख़ास 12 अफराद बड़े ख़ास थे। ईसा अलैहिस्सलाम के दीन की हिफाजत आपके उठा लिए जाने के बाद इंजील आवाम तक पहुंचाने और बताने वाले यही हवारी थे। आज भी इन लोगों के पास जो इंजील का जिक्र करते हैं, इन 12 में से, इस फेरिस में से एक कट गए। माली एतबार से कुछ गरीब थे, उनको मौका बनाकर यहूदियों ने एक सियासी चाल चली। कल के इसमें बात बता दी गई थी, रोम का बादशाह ने ये फैसला भी जारी कर दिया था यहूदियों को, जहाँ जैसा जिस तरह तुम्हें मौका मिले या ईसा को सूली पर चढ़ा दो, ख़त्म कर दो। उसी सिलसिले की कड़ी थी, पूरे इंतजाम कर दिए गए। ज़ाहरी एतबार से उन्होंने सारे काम कर दिए, उनको आसान भी हुआ। जासूसी और खुफिया तौर पर हिफाजत के दायरे में रहने के बावजूद भी वहाँ तक पहुँचाने वाले इन 12 में से एक निकले थे। खैर, उन्हीं का कत्ल हुआ। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को उठा लिया गया। अब रह गए थे 11। इन 11 में से जिससे इंजील मुंतकिल हुई, आज भी नाम जो लिखने पढ़ने में मिलते हैं या किताबों में, हर जगह उनके पास से जो मौजूद है, आज भी कुतुबखानों में लोगों के पास महफूज भी है, जिसका नाम इंजील है। लेकिन एक नुस्खा नहीं है, इंजील मत्ता, इंजील यूहन्ना, इंजील यूहन्ना के नाम वगैरह के साथ कई चीज़ें मुश्तरक, तो कई चीज़ें इसमें जो हैं उसमें नहीं, उसमें जो हैं इसमें नहीं। फिर इन्होंने असल हालत पे नहीं रखा। अल्लाह ताला ने इस उम्मत को बताया कि वो किताब मुकद्दस थी, मानो इस उम्मतियों के लिए हुक्म है। लेकिन अब जो बताएंगे ये इंजील है बोलकर, ना इकरार करो ना इनकार करो, उसको असल हालत पर इन्होंने बाकी नहीं रखा। अगर बाकी रखते तो उसमें सबसे बड़ी और नुमाया बात यही थी कि आखिरुज़्ज़मां पैगंबर जिनका नाम अहमद है, उन पर ईमान लाना हर एक को लाजिम और ज़रूरी है। कई चीज़ें छुपाई, जिसमें से अहम चीज़ को इसी को छुपाया, तो असल हालत पर बाकी नहीं रही। अलगरज इन हवारियों के इसमें भी अल्लाह ताला ने ख़ास कैफियत पैदा फरमाई दिलों में कि तुम मुझ पर ईमान लाओ। पैगंबर के ज़रिए से अल्लाह पर यकीन रखना है, वो तौहीद का इकरार, जिसमें ये भी था ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बंदे हैं, अल्लाह के पैदा करदा हैं, अल्लाह के हुक्म से हैं, वो अल्लाह नहीं है, खुदा नहीं है। ये पुख्ता ही साथ ईमान रखने वाले कि तुम मुझ पर ईमान लाओ और मेरे रसूल ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान यकीन रखो। यहाँ बात वही है, अब बिलवास्ता बात उससे हर उम्मत के लिए समझ में आ जाएगी। जो जिन्होंने जिस नबी को माना है, मानकर उस ईमान के ऊपर कायम रहे हैं हर हर चीज़ पर, तो ये अल्लाह ताला का इंतखाब है। अल्लाह तौफीक देते हैं, दीन पर कायम बाकी रखते हैं। इसलिए सूरह फातिहा में आपको उसी की वजाहत पूरा कुरान है, एहदिन सिरात अल मुस्तकीम, जो सीधा सही रास्ता ऐ रब जो तेरे पास है, जो हमसे चाहता है, हमको जिसके ऊपर तू पाबंद किया है उसकी रहनुमाई भी करना आप ही का काम है, आपसे दरख्वास्त हम करते हैं, उसी की तफसील कई पहलुओं के साथ वजाहत के साथ है। तो इस तरह इस उम्मत के लिए और
ताकीद हो जाती है इस वाक़े के ज़िमन में भी, इस तफसीलात की रोशनी में, कि जब मुसलमान कहला रहे हो, दीन इस्लाम में दाखिल हो, तो अल्लाह ताला का इंतखाब है तुम्हारे लिए, नाफरमानी कर कर अल्लाह के इंतखाब को ख़राब ना करो। इसलिए मुसलमान कहलाते हुए भी उस इंतखाब पर कायम नहीं रहोगे, ये भी सज़ा के मुस्ताक है वगैरह। अलगरस ये चीज़ हवारियों के पास भी अल्लाह फरमाएगा क़यामत के दिन जमा करके, मैंने कहा था, मैंने तौफीक दी थी ऐसा जो तुम पर ईमान लाए। खालू उन्होंने जब मान लिया तो ये कह दिया आमन्ना, हम अल्लाह पर, अल्लाह के रसूल पर, रसूलों पर ईमान रखते, न सिर्फ इकरार किया दिल से एतकाद रखा, ये कहकर दिल से दुआ भी की, और यही हुक्म है मोमिन को ईमान के ऊपर कायम रहने की दुआ करना, आखिरी सांस ईमान के ऊपर खातिमा हो, उसके अजबाब फराहम करे, उस पर साबित कदम रखे अल्लाह ताला, इसकी दुआ करना। और अल्लाह का ऐलान है, जो ऐसा करेगा चाहत करेगा। सूरह इब्राहिम में वजाहत के साथ फरमा दिया, युसब्बितुल्लाहुल्लज़ीना आमनू बिलकौलिस साबिति फिल हयातिद दुनिया फिल आखिरा, जो ईमान पर बाकी रहेंगे अल्लाह ताला उनको साबित कदम रखेगा, इस दुनिया के अंदर भी आखिरत में भी। ज़माना जिद्दत पसंद होते जा रहा है, बीसियों तब्दीलियों के साथ आ रहा है, तब ये तब्दीली भी नुमायाँ तौर पर पूरी दुनिया के तूल अर्ज़ में ये फितना भी सर उठा रहा है, ताकत के बलबोते पर, नाफरमानों की कसरत के बलबोते पर, ईमान की रोशनी से दूर करते हुए अब तो जबर व ज़्यादती का तरीक़ा इख्तियार कर कर दुनियावी माली मनफतों की रौनक जगमगाहट सामने रख कर पेश कर कर फिर दूसरे तरीक़े से दबाव डालकर ईमान से निकाल कर गैर ईमान में दाखिल करने की जद्दोजहद कई तरीक़ों से चल रही है, चंद एक तरीक़े नुमायाँ तौर पर मंजर आम पर इंसानों के सामने रूबरू भी पेश हो रही है। जब भी कमों बेच यही हालत थे उनके लिए, तो उन्होंने कहा कि आमन, हम तो ईमान पर रहेंगे, और ये भी कहा अल्लाह ताला से वशत यार दुआ की, बेअन्ना मुस्लिमून, ऐ अल्लाह ताला तू गवारे हम मुसलमान हैं। तो वह ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान रखने वाले भी मुसलमान ही हैं, वे ख़ास अंदाज में हवारी का एक लक़ब है उनके लिए। ये दो बातें ये भी याद दिलाएंगे अल्लाह ताला, एक एक नेमत को अल्लाह ताला क़यामत में पूछेंगे। सूरह तकासुर अल्लाहुम तकासुर में वला तुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम, वही मतलब है, ज़रूर ज़रूर तुम तमाम इंसानों से, तुम तमाम से सवाल किया जाएगा, यानी अल्लाह ताला फरमाएंगे, पूछेंगे, यौमइज़िन उस क़यामत के दिन, अनिन नईम, जितनी नेमतें तुमको दी हैं छोटी से बड़ी तक, छोटी बीमारी से सेहत तक देना, खाने पीने के इंतजाम करना, फुला फुला सब, उसे सिलसिले की कड़ी है सारे अल्लाह ताला पूछेंगे, उसमें से एक नमा एक नमूना यहाँ जिक्र किया गया। यह आयत शरीफा जब नाजिल हुई सूरह तकासुर की, वो सूरा साहबा ने फौरन अपने कपड़े उठा कर भी पेश बताए, हमको खाने के लिए तक नहीं मिलता, देखो हमारे पेट के ऊपर भूख की बेचैनी बर्दाश्त न करते हुए आंतों को दबा कर रखने के लिए पत्थर लगा कर कपड़े से बांध कर रखा है हमने, हमको क्या नेमतें मिल रही हैं या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो हमारा रब क़यामत के दिन हमसे पूछेगा नेमतों के बारे में। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मौसम गर्मा का है, क्या सख्त गर्मी में सख्त प्यास के अंदर
पीने के लिए ठंडा पानी क्या तुमको नहीं मिलता? धूप की तपिश से बचने के लिए कभी दरख्त वगैरह जैसी चीज़ों का साया मैसर नहीं हुआ? किसने अता किया? जो तुम पानी मिला समझ रहे हो, साया फराहम हुआ समझ रहे हो, किसने फराहम किया? किसने पैदा किया पानी? किसने पैदा किया? तुम तक पहुंचना आसान किसने किया? तुम्हारी रसाई वहाँ तक कैसे हुई? जब मिल गया, प्यास की शिद्दत को बुझाकर सुकून हासिल किया, धूप की गर्मी की शिद्दत से बचकर राहत महसूस की, ये भी नेमत है तुम्हारे रब की, इसके बारे में भी पूछेगा तो अब दूसरी सारी की सारी चीज़ें आ गई। इस तरह यहाँ सारी चीज़ें पूछी गई। तो मज़ीद अगली आयत में इसी ईसा अलैहिस्सलाम के कौम से आपके मानने वालों ने एक सवाल किया, ना मानने वाले सवालात करे पैगंबरों से, मानने वालों ने भी कहा। मानने वालों का सवाल का अंदाज अपने ईमान में पुख्तगी को और बढ़ाने, यकीन कामिल पैदा करने के लिए था। ऐसे सवालात को पैगंबरों के वास्ते से जब किया गया, पैगंबरों ने दरख्वास्त भी की, दुआ भी फरमाई, अल्लाह ताला उनकी दुआओं को कबूल किया, करकर वो चीज़ भी अता फरमा दिया, ताकि जो नबी पर ईमान रखे हैं उनके ईमान में और यकीन पुख्तगी पैदा हो जाए। नाफरमानों में भी सवालात किए, उनका सवाल से परेशान करना था, दीन की मुखालिफत करना था, अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम की हजो करना था। कई एक सवालात का तस्करा कुरान में है, लेकिन उनके जवाब नहीं दिए। उनसे कहा गया, फला हवाला देकर तुम सवाल कर रहे हो तो इसका मतलब है कि फला चीज़ के ऊपर कोई यकीन रखते हो, जो अल्लाह ताला की कुदरत थी, नेमत थी, वही चीज़ काफ़ी है तुमको हिदायत इख्तियार करने के लिए। बाज़ मरतबा वो भी चीज़ पूरी कर दी, जब पूरी कर दी तो वार्निंग के साथ, अगर इसके बाद अगर नहीं मानोगे तो अजाब आएगा, चुनाचे उनके पर अजाब आया। इसी किस्म के एक सिलसिले की कड़ी ईसा अलैहिस्सलाम से हवारियों ने, आम लोगों ने नहीं, पक्का यकीन ईमान रखने वाले हवारियों ने ये दरख्वास्त कर दी, ये पूछा ईसा अलैहिस्सलाम से, हल यस्ततियु रब्बिका अय्युनज़्ज़िल अलैना मा'इदतन मिनस समा। ये लफ्ज़ माईदा, इसी से इस पूरे सूरह का नाम माईदा है। पूरे कुरान में एक ही जगह तस्किरा है। सूरों के जितने नाम होते हैं वो मज़मून की हैसियत नहीं है, जैसे किताब का नाम होता है वो एक ख़ास मौजू को बताने वाली, मज़मून को बताने वाला नाम होता है, तो उसी मज़मून से मुतालक उसमें सारे के सारे मसाइल और बातें और तरीक़े लिखे हुए होते हैं। जब एक सूरह का जब नाम है तो उसमें वही चीज़ का जिक्र हो नहीं, उस चीज़ का भी तस्किरा आएगा। तो तमाम नाम एक अलामत और शनाख्त के तौर पर हैं, इसलिए हर सूरह के एक से ज़्यादा नाम भी हैं। तो इन मानने वालों ने, मुखालिफत करने वालों ने नहीं, पैगंबर से पूछा, क्या आपका रब यानी अल्लाह ताला क्या हमारे लिए आसमान से खाई पी जाने वाली चीज़ों का एक कोई दस्तरखान हमें नाजिल फरमा सकते हैं क्या? ये महाल समझकर नहीं, मसलन एक काम आप कर सकते हैं, क्या आप ये मेरा काम करेंगे? कर सकते हैं नहीं कर सकते ये समझकर नहीं, आप कर सकते हैं फिर भी पूछना क्या आप ये काम कर सकेंगे, चाहे तो आप करें या ना करें, और कर सकते हैं। इसी अंदाज का सवाल है, ये अल्लाह ताला के लिए नामुमकिन है, मुश्किल है, ये समझ कर नहीं, ये समझ कर नहीं, ये कर सकते हैं जानकर, क्या आपका रब इसको कर सकता है? खाला पैगंबर ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो,
ऐसे सवालत नहीं करते, और किसी ने सवाल किया भी नहीं ऐसे सवालत नहीं करते। इन कुन तुम मोमिनीन, जब तुम मोमिन यकीन है तो फिर क्यों सवाल करते हो। कौम ने कहा नुरीद वरना कुलमिना हो तत्मा कुलूबना, हम इनकार समझ कर नहीं बल्कि इकरार करते हुए हमारा मकसद सिर्फ ये है इस दस्तरखान से हम सब खाएंगे और हमारे दिलों में और इत्मीनान बढ़ जाएगा, ईमान के इत्मीनान पर कायम और बाकी रहने के लिए। वो ना लबू, हम जानते हैं कि आप सच फरमा रहे हैं, तस्दीक पैगंबर की। अब हम ये अल्लाह ताला की इस कुदरत वाले नमूने के पर हमको शहादत पेश करेंगे। सवाल के ज़रिए से तलब करने के बाद शरायत बहुत बढ़ जाते हैं। पैगंबर ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैंने दुआ कर दी, अल्लाहुम्मा रब्बना अंजिल अलैना माइदतम मिनस समा। पैगंबरों की दुआओं का भी तस्करा कुरान में कई जगह है। 20 दुआएं जो उनकी थीं उस उम्मत को बताई गईं, हम भी कर सकते हैं, लेकिन ये दुआ ये करने की नहीं है। कर सकते हैं, अल्लाह ताला के अंदर ये पूरी चीज़ें अल्लाह के लिए आसान हैं, लेकिन ये दुआ हमारी दुआओं में शामिल करना नहीं है। तर्जुमे से बात समझ में आएगी। ऐ परवरदिगार हमारे रब, तू हमारे लिए आसमान से एक दस्तरखान नाजिल फरमा, ताकि ये दस्तरखान हमारे लिए ईद का दिन हो जाए, खुशी का ज़रिया बन जाए। इस ज़माने में रहने वाले इंसानों के लिए, यानी उस वक़्त के व आखिरीना इसके बाद आने वाले इंसानों के लिए भी नमूने के तौर पर यादगार हो जाए। वह आया तमिन का और आपकी कुदरत की नशानियों में से एक नशानी के तौर पर हो जाए। वरज़ुखना पता फरमाइए, व अंत खैरुर्राज़िक़ीन, आप तो जब अता करना चाहते हैं तो तमाम अता करने वालों में सबसे बेहतर अता करने वाले हैं। पैगंबर की दुआ कबूल होती है, हर उस बंदे की भी कबूल होती है जो इखलास के साथ अल्लाह को अल्लाह मान कर करता है। अल्लाह ने फरमाया इन्नी मुनज़्ज़िल हुआ, इन्नी मुनज़िल हुआ, मैं नाजिल करूँगा, ठीक है उतार दूँगा। लेकिन इसके बाद अगर कोई ना शुक्री करेगा, ना फरमानी करेगा, तो मैं उसको ऐसा अज़ाब दूंगा कि ऐसा अज़ाब आज तक दुनिया में, यानी अब तक की दुनिया में, दुनिया के इब्तिदा से अब तक जब तुम तलब कर रहे हो, किसी को, किसी कौम को नहीं दिया। अब नाफरमानी बर्दाश्त हो नहीं सकती। अब इसके मुतालिक वजाहतें दूसरी जगह हैं। दस्तरखान नाजिल वाक है, दिनों तक है, ताकीद कर दी गई, कोई मना नहीं था। अब उसके अंदर नाफरमानी वाली शरारत वाले पहलू अब पैदा करने लगे। जिन्होंने किया था बड़ी तादाद थी, अल्लाह ताला उनको अजाब दिए भी, अल्लाह ताला उनको अजाब दिए भी, बंदर बना दिया गया और फिर सबको हलाको बर्बाद कर दिया। तलब के बाद मिल जाए उसके बाद नाफरमानी नहीं, तलब के बाद मिल जाए फिर उसके बाद नाफरमानी, अगर करने पर अजाब बड़ा सख्त होगा। यहाँ तक एक चीज़, फिर क़यामत के रोज़ इसी पैगंबर से पूछेंगे, लोग आपको खुदा का दर्जा दे दिए, इसमें आपका क्या रोल था? उसकी वजह अगली आया तुम्हें। सुभान अल्लाह।